अस्सलाम वालेकुम कैसे हैं आप सब लोग उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे आज हमारी वीडियो बनाने का जो मकसद है ना वो आज है बिज़नेस के लिए कि आप छोटी इन्वेस्टमेंट से दुबई के अंदर किस तरह बिज़नेस कर सकते हैं और इसमें से कितना अर्न कर सकते हैं तो इस वीडियो को पूरा देखें आप आगे डिटेल के साथ मैं आपको ये बता रहा हूँ कि स्टेप बाई स्टेप कितनी इन्वेस्टमेंट होगी और आपके कितने पैसे लगेंगे और आपको मंथ के एंड में कितना प्रॉफिट हासिल होगा जी दुबई के अंदर आप छोटे सी इन्वेस्टमेंट के से के साथ अच्छा बिज़नेस स्टार्ट कर सकते हैं और वो है यहाँ दुबई में एक बिज़नेस है लॉन्ड्री का तो आप वो बिज़नेस स्टार्ट कर सकते हैं उसका सबसे पहला जो स्टेप है वो है लाइसेंस कि आप लाइसेंस हासिल करें यहाँ पे तो लाइसेंस के लिए तकरीबन आपके सात से आठ हज़ार लगाए लगने आपका जिसमें आपको आपके लॉन्ड्री के बिजनेस का लाइसेंस मिल जाएगा घंटे के अंदर आपको मिल जाएगा सेकंड जो है सेकंड आपका है शॉप लेना शॉप में आप मेन चीज़ होती है कि जगह कि ऐसी जगह हो जहाँ पे रेजिडेंशियल एरिया हो जहाँ पे कमर्शियल एरिया भी हो ताकि लोग वहाँ आपके पास एज ए कस्टमर आए आई थिंक पच्चीस से तीस हज़ार के दरम्यान आपको एक शॉप मिल जाएगी ईयरली रेंट पर वो ले लें आप शॉप वहाँ पर उसके बाद उसका जो बारह से तेरह हज़ार का फर्स्ट चेक होगा तो बारह तेरह हज़ार ये हो गया आपका सात आठ हज़ार आपका लाइसेंस का हो गया तो बीस हज़ार दरम आपके ऑलमोस्ट ये बन जाते हैं उसके बाद थोड़ी सी आपको शॉप के अंदर सेटिंग करवानी पड़ेगी लॉन्ड्री के बिजनेस में शॉप को इतनी बड़ी ज़रूरत नहीं होती मेंटेनेंस के लिए या उसकी सेटिंग के लिए तो तीन से चार हज़ार दरम आपका वो लग जाना है शॉप के लिए शॉप की मेंटेनेंस पे सेकंड आप ये करना है कि आपको अब जब ये सेटअप हो गया आपका लाइसेंस भी हो गया आपका शॉप भी आपने ले ली और आपने मेंटेनेंस भी करा ली उसके अंदर तो अब आपने इंप्लाय रखने एम्प्लॉय में सबसे जो मेन किरदार है वो आता है जी डिलीवरी बॉय का डिलीवरी बॉय जो आपका लड़का आपकी शॉप से कपड़े उठाएगा डोर टू डोर दे के आएगा और वहाँ से जो कपड़े उठा के लेके आपकी शॉप पे आएगा अब वो एक बोरबलर लड़का चाहिए आपको दो आपको ऑलमोस्ट प्रेसर चाहिए जो प्रेस करेंगे वाशिंग का सेटअप आप अपने अंदर ना लगाएं दुबई के अंदर वाशिंग का इस तरह होता है कि एज ए थर्ड पार्टी बड़ी कंपनीज होती हैं जो मुख्तलिफ छोटी छोटी शॉप से लॉन्ड्री से आके कपड़े कलेक्ट करते हैं और विद इन टू डेज के अंदर वो आपको रिटर्न कर देते हैं वॉश करके वो एक थोड़ी सी अमाउंट लेते हैं आपसे तो वो आपका ये काम हो जाता है तो कपड़े आपके वहाँ से हो जाएंगे प्रेस आपने खुद करने अपनी शॉप के अंदर जो आपके दो एम्प्लॉय होंगे प्रेस वो करेंगे तो इससे ये है कि आपको इससे काफ़ी बचत भी होगी तीन बंदे आपके ये हो गए वॉशिंग के कपड़े आपके पास आ गए उसके बाद जो है जब वो प्रेस करेंगे तो वो डिलीवरी बॉय जो है डिलीवर करके आ जाएगा जहाँ से उसने लिए थे कपड़े अब इसमें आ जाते हैं हम जी प्रॉफिट प्रॉफिट इसमें इस तरह होता है कि दुबई में जो रेट्स चल रहे हैं लॉन्ड्री के वो एक सूट के जो है वो तकरीबन तीन दरम लेते हैं तीन दरम तो अगर आप डेली तीन सौ भी सूट आपके पास आता है आपके पास कस्टमर जाता है आता है तो नौ सौ नौ सौ दरम तकरीबन आठ सौ दरम नौ सौ धर्म आपके पास बनता है डेली की सेल में तो मंथली ये पच्चीस से तीस हज़ार के दरमियान जाती है तो इसमें आप सैलरी निकाल लें तीन बंदों की अपने एम्प्लॉय की सैलरी निकाल लें आप रेंट निकाल लें आप सात से आठ हज़ार आपका लग जाएगा जो ऐसे थर्ड पार्टी वॉशिंग के लिए कपड़े देते हैं वो तो मंथ के एंड में आपको सात से आठ हज़ार दस हज़ार के दरमियान प्रॉफिट मार्जिन आपको मिल जाएगा और दुबई के अंदर ये एक अच्छी खासी अमाउंट है कि अगर आप इस तरह के बिज़नेस करके इतनी सी अमाउंट अगर प्रॉफिट में ले रहे हैं तो एक बहुत अच्छा बिज़नेस माना जाता है तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो इसको शेयर भी कर दें और चैनल को सब्सक्राइब भी करें हमारी कोशिश होती है कि जो ओरिजिनल फैक्ट्स हैं दुबई के बारे में जॉब्स के हवाले से और बिजनेस के हवाले से मैं वो आपको बताऊं। तो दुआओं में याद रखना इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हाजिर होंगे आपके साथ अल्लाह हाफिज़